दोस्तों ये जैकेट है दोस्तों, और अभी ठंडा का सीजन हो गया है। अब देखिए जैकेट का काम पूरा, क्योंकि तो हर आदमी जैकेट यूज कर रहा है, और सबसे ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉब्लम हो रहा है दोस्तों क्या, ये जैकेट का सर, ये जीपर, ये चैन और ये लॉक, ये दो को चीज़ मैंने ज़्यादा से ज़्यादा मैंने डिस्टर्ब हो रहा है, दिक्कत हो रहा है। अभी यदि सुबह वाला को यदि पहनते हैं ठीक है, और कभी देखिएगा हठात जैसे ही अब निकलने जाइएगा, या तो आपका ये गार्ड है दोस्तों ये टूट जाता है, या लॉक आपका छूट जाता है या टूट जाता है। तो कैसे ये लॉक लगाना आसान है दोस्तों, मगर ये यदि आपका टूट जाए, ये गार्ड जैसे देखिए दिखाई दे रहा है, ये यहाँ पर निकल गया ठीक है। देखिए दोस्तों ये इस तरह रहता है, और ये देखिए ये आपने निकल रहा है, मतलब क्या है, ये टूट गया है, इसका सेटिंग गड़बड़ा गया है। और ये सेटिंग हम लोग नहीं कर पाएंगे, क्योंकि ये कंपनी मैंने मैंने फैक्ट्री में ही इस तरह बना, उन लोग इस तरह सेटिंग करके भेजता है। अब ये देखिए ये लॉक तो सही सलामत है, मगर क्या है दोस्तों, यहाँ का जो लॉक, अब यहाँ पर जो फंसा रहता है, ये अपने यहाँ निकल गया है। इसका मतलब यहाँ पर जो इस तरह से कवर रहता है, ये हार्ड मटेरियल से बनाते हैं दोस्तों कंपनी लोग, तो ये हम लोग नहीं बना पाएंगे जो भी है। तो ये इस तरह यदि आपका निकल जाता है तो क्या करेगा, टेलर के पास भी जाइएगा तो बोलेगा ये चेन को चेंज करना है ठीक है। देखिए दोस्तों इसमें झंझट वाला है, और क्या है देखिए ये पट्टी फिलहाल पट्टी वाला है, और ढक्कन वाला सिस्टम, और इसको चेंज करने के लिए टाइम भी लगेगा, और दाम आपका चेन का खर्चा भी ज़्यादा बढ़ सकता है। तो इसमें हम दिखाएंगे कि शॉर्टकट में आप कैसे इसका यूज कर सकते हैं, रीयूज, ये मतलब ख़राब जिपर को भी आप रीयूज कैसे कीजिएगा, इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ दोस्तों। आप आसानी से आप इसका रीयूज कर पाइएगा, मगर थोड़ा सा पहनने में थोड़ा झंझट होगा। तरीका आपको मैं बता रहा हूँ, देखिए क्या करना है दोस्तों। इसको अब घर पर ही आराम से कर पाइएगा। इसको पहले इस तरह से हम लगा लेते हैं ठीक है, जैसे टी शर्ट पहनते हैं उस तरह से पहनना पड़ेगा। ये पूरा जो हमें तरीका बताऊंगा पूरा इस तरह खोला और पहना नहीं जाएगा ठीक है। ये आपका यहाँ पर हम मैंने पूरा रिपीट कर देंगे फिर, ताकि यह खोलेगा नहीं। और ये आपका लॉक भी ठीक है, ये दांत भी जो जिप है वो भी सही है। तो इसको दोस्तों सुई, बड़ा सुई ले लिए, और ये धागा ले लिए, ये डबल ले लिए ठीक है। डबल इस धागा को क्या करेंगे हम दोस्तों, और डबल कर देंगे, मैंने चार छोड़ कर देंगे, मैंने 4 को धागा हो गया दोस्तों। इसको इस तरह से गीट लगा लेंगे। ये मेरा देखिए ये 4 को हो गया, 4 को सूता हो ठीक है। अभी क्या करना है दोस्तों, देखिए इसको मैंने, अब ये निकलेगा नहीं ठीक है, तो इसको इस तरह से हम इसको लॉक कर देंगे, मैंने यहाँ पर इस तरह से ठीक है। देखिए दोस्तों ये इस धागा से इस तरह से यहाँ पर हम पूरा टाक देंगे, ताकि क्या होगा यहाँ और इधर खोलने नहीं देंगे। इस तरह से हम और टूटा हुआ जगह को वहाँ पर हम सुई धागा से पूरा अच्छा करके सिलाई कर देते हैं, ताकि यहाँ से मेरा वो सिलाई और जिपर निकलेगा। चैन को भी आप और यूज कर सकते हैं। इस तरह से हम यहाँ पर गिट लगा दिए, ये मेरा एक गिट लग गया दोस्तों। ये मशीन नहीं रहा तो भी चलेगा, आपका हुक नहीं है तो भी चलेगा, सिर्फ सुई धागा तो रहना चाहिए। ये होने के बाद इसको और थोड़ा सा आगे आप कीजिए ठीक है। जैसे टी शर्ट पहनते हैं आप, जितना जितना मर्जी आप, अब वो तो का पसंद है कि इतना तक हमको लॉक कर दीजिए, ताकि इधर खोलेगा नहीं। और क्या होगा, ये गंजी की तरह पहनेंगे, और आराम से ये मेरा टिकाऊ भी बहुत ज़्यादा रहेगा ठीक है। यहाँ खोला खोली यहाँ कर रहा है, यहीं पर गड़बड़ ज़्यादा हो रहा है। तो इसी तरह से यहाँ पर भी हम यहाँ पर गिट लगा देंगे ठीक है। और कितना है देखिए दोस्तों, मोटा मोटी आपका 12-14 इंची, आप अपना मर्जी से हम यहाँ पर और एक गिट लगा देते हैं ठीक है। इस तरह से हम एक गिट और लगा देते हैं, इस तरह से और एक गिट लगा देते हैं, ताकि क्या होगा, और धागा मतलब ये लॉक अब नीचे नहीं जाने देगा, यहाँ तक फंसा रहेगा ठीक है। इस तरह से हम यहाँ पर दो गो इस तरह से लगा देते हैं, ताकि आपका पुराना जिपर, पुराना चैन, लॉक सब आपका काम में आ गया ठीक है। ये आपको ये हो गया, और इधर हम नीचे तरफ कर देते ठीक है। ये हो गया इस तरफ ठीक है। और इधर से हम क्या करेंगे, इसको टाक देंगे, यहाँ टाक देंगे।
इस तरह से टाक करके आप अपना आसानी से, आप कोई टेलर मास्टर का खुशामदी करना नहीं पड़ेगा, और नहीं बना रहा है तो कोई टेंशन नहीं, आप घर पर ही इसका इस तरह से बना करके यूज कर सकते हैं। और आराम से देखिए दोस्तों, आप जैकेट यहाँ से आप आराम से पहनिएगा, यहाँ से आप खींचिएगा, बस हो गया। इतना आपका लॉक रहा, 24 घंटा आपका लॉक रहेगा, ठीक है। और ऊपर मुड़ी होकर के खोलना पड़ेगा और पहनना पड़ेगा, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग जैकेट का यूज जरूर कीजिएगा दोस्तों। तो चैनल में आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस तरह का वीडियो, इस तरह का कंटेंट मेरे चैनल में आप लोग को वीडियो मिलते रहेगा। और वीडियो देखने के लिए आप लोग बहुत बहुत धन्यवाद। और वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने प्लेलिस्ट का लिंक डाल चुके हैं, वहाँ पर भी जैकेट के बहुत अल्टर काम आपको मिलेगा, देख करके आराम से सीखिए और देखिए। अच्छा लगेगा तो कमेंट जरूर लिखिएगा दोस्तों। करूँगा दूसरा वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।